क्या आप ब्रश कटर मशीन को स्टार्ट करके चलाते हैं घास काटने के लिए तो बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन करता है आपका ब्रश कटर। लॉक प्लेट, प्रेस प्लेट, ब्लेड शील्ड और नट ये सब आपको बिल्कुल सही से फिट करना है। दोस्तों, अगर आप ब्रश कटर मशीन का कोई भी ब्लेड अगर सही से फिट नहीं करेंगे, स्टार्ट करके जब घास काटेंगे या गेहूँ काटेंगे, धान काटेंगे, तो आपका जो ब्रश कटर है वो बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन करने लगेगा। देखिए, सबसे पहले आपको लॉक प्लेट लगाना है। जैसा कि आपने वीडियो में देखा, लॉक प्लेट में एक हॉल है। लॉक प्लेट में जो हॉल है उस हॉल में आपको एलेंकी डालना है और डालकर लॉक करना है लॉक प्लेट को। लॉक प्लेट में जो हॉल है उसमें आपको 4 mm का एलेंकी डालना है। ये वीडियो से अगर आपको हेल्प होता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह का वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। एलेंकी डालकर आपने लॉक प्लेट को लॉक कर दिया है। अब आपको ब्लेड लगाना है। ये देखिए, ब्लेड आपको इस तरह से लगाना है। अगर आप ब्लेड को सही से फिट नहीं करेंगे, ब्लेड को टाइट करते समय ब्लेड अगर लॉक प्लेट को ऊपर आ जाए और आप टाइट कर देंगे तो ब्लेड जो है बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन करेगा। इस तरह से आपको देख कर लगाना है। जिस तरह से मैंने ब्लेड को फिट किया है आपको भी इसी तरह से ब्लेड फिट करना है। ये देखिए, लॉक प्लेट के ऊपर इस तरह से ब्लेड अगर चढ़ा हुआ है और आप टाइट कर दिए, ब्लेड सही से फिट नहीं हुआ, तो आप जब ब्रश कटर मशीन को स्टार्ट करके चलाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन करेगा। इसलिए आप ब्लेड को सही से बैठा लीजिए। अब ये प्रेस प्लेट को लगाना है। प्रेस प्लेट लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कई लोग प्रेस प्लेट नहीं लगाते हैं। ये है ब्लेड शील्ड। ब्लेड शील्ड को आप इस तरह से लगा दीजिए। उसके बाद आपको नट लगाना है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं इसमें उल्टा गुना होता है। एंटी क्लॉकवाइज आपको टाइट करना है नट। हर मशीन के साथ में प्लग रेंच मिलता है। प्लग रेंच लेकर आप इस तरह से ब्लेड का नट टाइट कीजिए और आप अपने मशीन का ब्लेड चेक कर लीजिए। अगर ब्लेड आपका टूटा हुआ है या डैमेज है और ऐसे में आप मशीन को स्टार्ट करके चलाएंगे तो आपका मशीन बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन करेगा। ब्लेड अगर डैमेज है, टूटा हुआ है तो चेंज कर लीजिए। अब आप एलेंकी को बाहर निकालिए नट टाइट करने के बाद। वीडियो एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।